नहीं भाई, अंदर गए हैं केक लेने। मैं और मेरे साथ करम है, हम केक लेने हैं, बर्थडे केक। करम किसकी बर्थडे है? तुम्हारी बर्थडे है। ये जी बगैर लाइट के बाइक चलाया जा रहा है। से दे ये है जी फैसल मस्जिद लाइट तलगांग। 1 hour later. से भाई जा रहे हैं इशा की नमाज पढ़ने। पूरी पार्टी आनी। ये भी दास ना मैं सारन के है तो मान क्यों कि दी ना अच्छी गल है तो रोजे क्यों न रखे ना ब्याह रही तेरा रोजा की नमाज नहीं रोज क्यों न रखे ना ब्याह पहले बस तबीयत खराब हो गई पूरा साल गुनाह कराने थे इस महीने च इबादत है तो लाने स्टेटस ओ मदीने चले पूरी रात सारी रात मावा डाल कर करके ओ मदीने चले इसी पर समझ रहे हो? The next day. ये जी खोजेदार बैठा है, ये अभी पराठा बनवाया है इसमें और ये खाने लगे हैं। तो अभी जो है मैं मौसम की नमाज़ अदा की है और ये आप देख सकते हैं मौसम अच्छे ही है, ठंडा है मौसम अभी थोड़ा सा। ये देखिए ये लेजेंड बंदा है और इस बादल में जो है पतंग उड़ा रहा है। अभी कॉल आइएगा रहा और समोसे ला के देने हैं, आधे घंटे रह गए इफ्तारी में। A few moments later. अभी जो है रोज़े में 10 मिनट रहते हैं और बारिश शुरू हो गई है बाहर। ये देखें जी बारिश की वजह से जो है पानी वो पानी है। बारिश में एडवेंचर करने निकले हैं और बिल्कुल भीग गए हैं सारे। जी न्यू तरीका निकला है भाई। मैं तो बस यार टुल्लू याद रखे सन्नी चाह पी, तू चाह पी बना है और मान कौन सा वैसे भाई मैं घरों मान गाना लगता है ओ ताड़ में बॉल कितने वाली जे बिना कोई ताड़ को गन्ने ताड़ को पैसे चोट लोग कोई नहीं लगता बालू राज करे ना। ये भी सलाह बना रहे हैं क्या करना है क्या नहीं करना। बारिश तेज हो रही है ये बड़ा बैंक चढ़ा बैंक का मैनेजर है मैं तेरा ये बंदा 12 के महीने बाद ना तक घंटी अपना यार काटा प्यो में यार नहीं है प्यो दा बैंक तेरे प्यो दा भाई तेरे प्यो दा बैंक का सवाल पे काम मान के और ते जेड़ा काम ही ना अल्लाह पाक पानी बाहर रखे। ये और तेज हो गई है बारिश यार बोलने बड़ा मजा ओ चोल लोग ना मत भी बारिश नहीं एक कणी डास में ना मुंडी मोन चोल कच्चा में मुंडी ना सवेरे सवेरे सन पे पहचान थी भी ना भाई कि तो मुंडी के दे गया
और वीडियो बनाओ गुल्ले मोबाइल कटे ना अपने में कनेक्ट करे ना अजान और आज भाई मजा आया कि नहीं आ गया पर जगह नहीं बात है आय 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 चस आ गई चस अभी हम वापस आ गए वसन नहीं भाई जा रहे हैं घर और बड़ा मजा आया चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें थैंक यू